हाँ बच्चों, क्या बनाया आज आपने? घड़ी का चित्र बनाया, शाबाश। अच्छा, घड़ी में सुई कितनी होती है? शाबाश। और घड़ी हमें क्या बताती है? टाइम बताती है। और सबसे तेज गति से कौन सी सुई चलती है? सेकंड वाली। और सबसे धीरे धीरे छोटी सुई? घंटे वाली। और बीच वाली सुई को क्या बोलते हैं, थोड़ी स्लो चलती है? मिनट वाली। अच्छा, 1 घंटे में कितनी मिनट होती है? 60 मिनट। और 1 मिनट में सेकंड कितनी होती है? और 1 घंटे में सेकंड 3600। बहुत अच्छा जवाब दिया। हाँ बेटा, आपने क्या बनाया है? नाव बनाई कागज की, शाबाश। नाव किस काम आती है? नाव में बैठकर पानी को पार कर सकते हैं। बहुत अच्छा। ताली ताली बजाओ सभी बच्चों के लिए। बहुत अच्छी गतिविधि करी सबने, ताली जोर से बजाओ, शाबाश।